आप सभी को जय मसीह। दोस्तों, आज का वचन है दोस्तों, आप लोगों को ये बताना है कि मत्ती के किताब कितना का कितना है। कमेंट में आपको लिख कर बताना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल पर सपोर्ट कीजिए ताकि ये वचन और लोगों के पास पहुँचे और परमेश्वर उन लोगों के जरिए परमेश्वर का महिमा हो और उन लोगों के जरिए और लोगों का जीवन बच सके। दोस्तों, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रभु का महिमा कीजिए और कमेंट कीजिए कि आप कहां से आए हैं और आपका क्या लक्ष्य है जो परमेश्वर पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, पहला वचन है देखिए दोस्तों, और कमेंट में लिखिए ये कौन सा मन्ने मत्ती के किताब में है, कितना कितना है आपको बताना है। पहला है, यीशु ने कहा, तुम इस तरह प्रार्थना किया करो कि तुम बुराई में ना फंसो, और इस तरह प्रार्थना करो, हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही पृथ्वी पर भी हो। हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है वैसे ही तू भी हमारे अपराधों को क्षमा कर, और हमें परीक्षा में न डाल परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और प्रकर्म और महिमा सदा तेरी ही है। आमीन। हाँ दोस्तों, राज्य और महिमा परमेश्वर का होता रहे और वही है परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह। हमें बुराइयों से बचना है, परमेश्वर से प्रार्थना करना है कि हमें बुराइयों से बचा। हमने जैसे अपने अपराधियों को क्षमा किए हैं वैसे ही हमारे पापों को भी तू क्षमा कर। हाँ दोस्तों, और हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे। हाँ दोस्तों, और दूसरा है वचन, ये तीसरा और चौथा वचन है, धन्य है तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करे और सताए और झूठ बोल कर तुम्हारी विरोध में सब प्रकार की बुरी बात कहे, तब आनंदित और मगन होना, क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है, इसलिए कि उन्होंने भविष्यवक्ताओं को जो तुमसे पहले थे इसी रीति से सताया था। हाँ दोस्तों, भविष्यवक्ता पहले के ज़माने में बहुत से ज़्यादातर होते थे कि सताते थे मसीही लोगों को जो प्रभु यीशु मसीह को मानते हैं, और आज भी हो रहा है, उससे भी ज़्यादा हो रहा है पाप। हाँ दोस्तों, हम परमेश्वर का महिमा करेंगे दोस्तों, और हमारे लिए हम प्रभु का महिमा करेंगे दोस्तों। और आपको जो भी लोग सताते हैं उनके लिए प्रार्थना कीजिए कि उनका मन विचार बदले और प्रभु में आ सके, ताकि वो भी अंधकार और पाप से बच सके और प्रभु का महिमा वो भी लोग कर सके और सुसमाचार को फैला सके दोस्तों। और आगे बढ़ेंगे। परमेश्वर ने कहा, प्रभु यीशु ने, यदि संसार तुमसे बैर रखता है तो तुम से पहले मुझसे पहले बैर रखा। यदि तुम संसार के होते तो संसार अपने से प्रेम रखता, परंतु इस कारण कि तुम संसार के नहीं हो वरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है, इसीलिए संसार तुमसे बैर रखता है। हाँ दोस्तों, अगर हम प्रभु यीशु मसीह को मान लेते हैं, कोई भी लोग हो दोस्तों, आप विश्वासी हो या ना हो दोस्तों, आप प्रभु यीशु मसीह को मानेंगे। और अगर आप अविश्वासी हो, जो नहीं मानते हैं आप लोग, अगर आप विश्वासी नहीं हैं और प्रभु यीशु मसीह को मानना चाहते हैं तो आप मानेंगे तो दोस्तों आपके विरुद्ध शैतान आपको सताएगा और अलग अलग बातें कहवाएगा, आपको कहेगा मियाँ, और आपके बारे में बुराई अलग अलग करेगा। फिर भी प्रभु से आप अगर आना चाहते हैं तो प्रभु यीशु मसीह सत्य है, आइए। आपके बारे में बुराई तो होगा लेकिन आपके लिए एकदम बड़ा फल मिलने वाला है, जो परमेश्वर जल्द ही आने वाले हैं। और जो आपको सताएंगे दोस्तों, अगर प्रभु यीशु मसीह में आएंगे तो आपको भी सताया जाएगा, क्योंकि परमेश्वर को प्रभु यीशु मसीह को भी सताया गया है, वैसे ही हम लोगों को भी सताए जाएंगे। हम भी लोग परमेश्वर की तरह प्रभु यीशु मसीह की तरह सताए जाएंगे, मार खाएंगे, कोड़े खाएंगे, और परमेश्वर की तरह अगर हम विश्वास रखेंगे प्रभु यीशु की तरह तो स्वर्ग में भी हम लोग दोस्तों जाएंगे दोस्तों।
क्योंकि हम संसार के नहीं, परमेश्वर के बेटा बेटी और वचन के अनुसार हम चलने वाले विश्वासी लोग हैं दोस्तों। हाँ दोस्तों, और देखिए प्रभु यीशु ने कहा, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई विश्वास करे वह नष्ट न हो परंतु अनंत जीवन पाए। हाँ दोस्तों, अगर आप विश्वास करेंगे तो अनंत जीवन पाएंगे और सदा पाते रहेंगे। अगर आप विश्वास छोड़ेंगे नहीं तो, डगमगाएंगे नहीं तो, परमेश्वर का वचन में साफ साफ लिखा है दोस्तों। और देखो पिता ने हमसे कैसा प्रेम रखा कि हम परमेश्वर की संतान कहलाए, और हम है भी। इस कारण संसार हमें न जानता, क्योंकि उसने उसे भी नहीं जाना। हाँ दोस्तों, परमेश्वर जो खुद अपने हाथों से लोगों को बनाए, हम लोगों को, और भी लोग हैं उन लोगों को बनाए, फिर भी लोगों जानते हैं कि ये परमेश्वर नहीं है, वो परमेश्वर नहीं है, और अपने ही हाथों से अपने ही आकार को, मतलब दोस्तों मूर्ति पूजा को बनाते हैं और अपने ही आकार के हाथों से अपने ही देवताओं को, मतलब दोस्तों मिट्टी और पत्थरों को पूजते हैं अपने हाथों के बनाए हुए। लेकिन परमेश्वर जो बनाता है और जो रचा हुआ है उनको छोड़ और कोई परमेश्वर नहीं, उनको नहीं, परमेश्वर का महिमा नहीं करते जो परमेश्वर ने इस सारी सृष्टि को बनाया दोस्तों। लेकिन हम दोस्तों परमेश्वर का हैं और रहेंगे, और सदा ही हमेशा रहते आए हैं। और परमेश्वर पर अगर विश्वास आप भी करेंगे तो आप भी बेटा बेटी परमेश्वर का बन सकेंगे दोस्तों। और लिखा है, दोष मत लगाओ कि तुम पर भी दोष न लगाया जाए। अगर आप दोष लगाते हैं बिना मतलब का, ये वो कर दिया, आप पर भी दोष लगाया जाएगा। परमेश्वर आप पर भी दोष लगाएंगे कि तुमने क्यों दोष लगाया इस पर, जबकि इसने कोई गलती नहीं किया है। अगर गलती किया भी है तो उसे माफ़ करिए और परमेश्वर से प्रार्थना कीजिए कि वो सुधर सके और वो गलती ना कर सके दोस्तों। और देखिए लिखा है, क्योंकि जिस प्रकार तुम दोष लगाते हो उसी प्रकार से भी तुम पर भी दोष लगाया जाएगा, और जिस नाप से तुम नापते हो उसी नाप से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। हाँ दोस्तों, आप जिस नाप से नापते हैं उसी नाप से आपके लिए भी नापा जाएगा, और क्या भले और क्या बुरे सबका न्याय होगा। और परमेश्वर उस सिंहासन पर होगा जो कभी किसी ने नहीं देखा है और ना कभी किसी ने सोचा है, लेकिन कल्पना के जरिए कई वीडियो बनाया गया है, उस पर भी आप जाकर देख सकते हैं, मांग सकते हैं। यीशु मसीह का आगमन अलग अलग तरीके से आगमन का वर्णन है और कल्पना किया हुआ वीडियो बनाया गया है, लेकिन उससे भी अधिक परमेश्वर आएंगे तो उससे भी खतरनाक, उससे भी अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा दोस्तों। और देखिए लिखा है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो तुम पाओगे, और खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। और दोस्तों इस वचन के अनुसार आप सबको प्रभु आशीष दे। आपने क्या सीखा है और क्या जाना है, उन सभी को आप अपने परिवारों में और रिश्तेदारों में और लोगों के पास शेयर और बताइए कि प्रभु यीशु मसीह सत्य मार्ग जीवन है। आप कोई भी वेद या कोई भी पुराण या कोई भी पुस्तक उठाकर बाइबल से जोड़कर पढ़े, आपको सचमुच में परमेश्वर का वचन और बाइबल ही वो व्यक्ति होगा, वो अच्छा पद होगा जो परमेश्वर का बाइबल वचन है। उनमें सब अच्छा चीज़ बताया गया है, कोई झूठा नहीं, कोई बुरा बात नहीं लिखा गया है बाइबल में। हाँ दोस्तों, इस बाइबल में जो भी है वो सब प्रभु यीशु मसीह का सच्चा वचन है जो पूरा हो रहा है दोस्तों। लेकिन अनेक प्रकार में जो पुस्तक है उसमें उनमें भी पूरा हो रहा है, लेकिन वो सब झूठे हैं और वो पूरा बहुत नहीं हो रहा। लेकिन परमेश्वर का वचन में जितना भी भविष्यवाणी भविष्यवक्ता किए हैं वो सब पूरा हो रहा है और होने वाला है, क्योंकि जल्द परमेश्वर आने वाले हैं दोस्तों। जो भी आप लोगों ने देखा इस वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि परमेश्वर आप सबको आशीष दे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक लिए जय मसीह।